यदि आप सूखी खांसी से परेशान हैं, रात में ये परेशानी और बढ़ जाता है, भौंकने वाला सूखी खांसी है और सांस लेने में यदि तकलीफ होता है, गले में जलन और खराश है, तो ऐसे लक्षणों में स्पोंजिया टोस्टा होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा लाभ देता है। लेकिन हाँ, दवा लेने से पहले किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथिक डॉक्टर से सलाह जरूर लें। यदि आप चाहें तो हमसे भी सलाह ले सकते हैं।